गाइस आज हम वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप कैसे अपने आईफोन 16 में कीबोर्ड वाइब्रेशंस को यानी कीबोर्ड साउंड को आप कैसे ऑफ़ कर सकते हैं अपने आईफोन में। तो आज हम बताने वाले हैं कि कीबोर्ड साउंड कैसे बंद करें। तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो सिंपली आप देख सकते हैं कि फ़ोन आइकन्स हैं शो हो रहे हैं, जिसमें से आपको सिंपली सेटिंग्स पे जाना है। तो क्लिक करते ही फ़ोन सेटिंग्स ओपन हो जाएगी। तो आप कैसे कीबोर्ड साउंड को बंद कर सकते हैं। तो सिंपली आप देख सकते हैं कि आपके पास ऑप्शंस आ रहा है साउंड एंड हैप्टिक्स। तो इस पे जाना है। इस पे जाते ही आप कीबोर्ड साउंड ऑफ कर सकते हैं। सिंपली आपको स्लाइड करना है ना, आपको इस पे जाना है। इस पे जाते ही देख सकते हैं कि यहाँ से कीबोर्ड साउंड टर्न ऑफ कर देंगे तो कोई भी साउंड आपके कीबोर्ड पे शो नहीं करेगा। जैसे हम इस पे जाते हैं तो कोई भी साउंड कीबोर्ड पे नहीं आ रहा है क्योंकि हमने ऑफ़ कर दिया है। तो इस तरीके से कीबोर्ड साउंड को ऑफ़ कर सकते हैं फ़ोन में। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक यू। वीडियो शेयर